एवमास्तु कह कपट मुनि भोला कुटिल बहुर मिलब हमारे भोला बन जय कहो न हम ही न खोर। लखन श्री रामचंद्र की जय। एवं मस्तु ऐसा ही हो कहकर वह कुटिल कपटी मुनि फिर बोला, किंतु तुम मेरे मिलने तथा अपने राह भूल जाने की बात किसी से कहना ही नहीं। यदि कह दोगे तो हमारा दोष नहीं है। ताते मैं तो ही बर जाऊं राजा कहे कथा तब परम अकाजा। छठे श्रवण यह परत कहानी नास तुम्हारे साथ मम बानी। हे राजन, मैं तुमको इसलिए मना करता हूँ कि इस प्रसंग को कहने से तुम्हारी बड़ी हानि होगी। छठे कान में यह बात पढ़ते ही तुम्हारा नाश हो जाएगा। मेरा यह वचन सत्य जानना। यह प्रगट अथवा ध्वज शापानाश तूर सुन भानु प्रतापायान उपाय निधन तव नाही जो हरिहर कूपहि मन माही। हे प्रताप भानु सुनो, इस बात के प्रकट करने से अथवा ब्राह्मणों के शाप से तुम्हारा नाश होगा और किसी उपाय से चाहे ब्रह्मा और शंकर भी मन में क्रोध करें तुम्हारी मृत्यु नहीं होगी। सत्यनाथ पद गाहे नृप भाषा ध्वज गुरु कूप कहाहु को राखा। राखै गुरु जो कूप विधाता गुरु विरोध नहीं को जग त्राता। राजा ने मुनि के चरण पकड़कर कहा, हे स्वामी, सत्य ही है ब्राह्मण और गुरु के क्रोध से कहिए कौन रक्षा कर सकता है। यदि ब्रह्मा भी क्रोध करे तो गुरु बचा लेते हैं, पर गुरु के विरोध करने से जगत में कोई नहीं बचाने वाला। जो न चलब हम कहे तुम्हारे हो नाश नहीं सोच हमारे। कहीं डर डर पत मन मोरा प्रभु महिदेव शाप अति घोरा। यदि मैं आपके कथन के अनुसार नहीं चलूंगा तो भले ही मेरा नाश हो जाए, मुझे इसकी चिंता नहीं है। मेरा मन तो हे प्रभु केवल एक ही डर से डर रहा है कि ब्राह्मणों का शाप बड़ा भयानक होता है। हो ही वै बस कवन विधि कहाहु कृपा करिसु। तुम तज दीन दयाल नज हितु न देखऊं को। लखन श्री रामचंद्र की जय। वे ब्राह्मण किस प्रकार से बस में हो सकते हैं, कृपा करके वह भी बताइए। हे दीन दयालु, आपको छोड़कर और किसी को मैं अपना हेतु नहीं देखता। सुनो नृप विविध जतन जग माही कष्ट साध पुनि होहि कि नाही। आहि एक अति सुगम उपाय तहाँ परंतु एक कठिनाई। तपस्वी ने कहा, हे राजन सुनो, संसार में उपाय तो बहुत हैं, पर वे कष्ट साध्य हैं, बड़ी कठिनता से बनने में आते हैं और इस पर भी सिद्धि हो या ना हो उनकी सफलता निश्चित नहीं है। हाँ, एक उपाय बहुत सहज है, परंतु उसमें भी एक कठिनता है। मम आधीन जुगत नृप सोई मोर जाब तब नगर न होई। आजु लगे अरु जब ते भयऊ काहू की ग्रह ग्राम न गयऊ। हे राजन, वह युक्ति तो मेरे हाथ है, पर मेरा जाना तुम्हारे नगर में हो नहीं सकता। जब से पैदा हुआ हूँ तब से आज तक मैं किसी के घर अथवा गांव नहीं गया। जो न जाऊं तब हो ये काजू बनाया ये असमंजस आजू। सुनि मही से बोलो मृदुबानी नाथ निगम असिनीत बखानी। परंतु यदि नहीं जाता हूँ तो तुम्हारा काम बिगड़ता है। आज यह बड़ा असमंजस आ पड़ा है। यह सुनकर राजा कोमल वाणी से बोला, हे नाथ, वेदों में ऐसी नीति कही है कि बड़े स्नेह लघुन पर करही गिरि निज सिरन सदा तृण धरही। जलधि अगाध मोल बह फेनु संतत धरन धरत सिर रेनु।
बड़े लोग छोटों पर स्नेह करते ही हैं। पर्वत अपने सिरों पर सदा तृण घास को धारण किए रहते हैं। अगाध समुद्र अपने मस्तक पर फैन को धारण करता है और धरती अपने सिर पर सदा धूल को धारण करती रहती है। हस कहे गहे नरेश पद स्वामी हो कृपाल। मोहि लागे दुख सहाय प्रभु सज्जन दीन दयाल। लखन श्री रामचंद्र की जय। ऐसा कहकर राजा ने मुनि के चरण पकड़ लिए और कहा, हे स्वामी कृपा कीजिए, आप संत हैं, दीन दयालु हैं, अतः हे प्रभु मेरे लिए इतना कष्ट अवश्य सहिए। श्री राम जानि न पहि आपन आधीना बोला तापस कपट प्रवीणा। सत्य कहूँ भूपति सुन तू ही जग नाहिन दुर्लभ कछु मोही। राजा को अपने अधीन जानकर कपट में प्रवीण तपस्वी बोला, हे राजन सुनो, मैं तुमसे सत्य कहता हूँ, जगत में मुझे कुछ भी दुर्लभ नहीं है। अवश्य काज मैं कराऊं तूरा मन तन बचन भगत तै मूरा। जुग जुगत तब मंत्र प्रभाव भलाई तब ही जग कराई दुराऊ। मैं तुम्हारा काम अवश्य करूंगा क्योंकि तुम मन वाणी कर्म से मेरे से भक्त हो। पर योग युक्ति तप और मंत्र का प्रभाव तभी फलीभूत होता है जब वे छिपाकर किए जाते हैं। जो नरेश मैं कराऊं रसोई तुम परसो मोहि जान न कोई। अन्न सो जोई जोई भोजन करई सोई सोई तब आयसु अनुसरई। हे नरपति, मैं यदि रसोई बनाऊं तुम उसे परोसो, कोई जानने न पावे तो उस अन्न को जो खाएगा वह तुम्हारा आज्ञाकारी बन जाएगा। पुनित न की ग्रह जेवं जोई तब बस सोई भूप सुन सोई। जाय पाय रचौ नृप येहु संबत भरि संकल्प करेहु। यही नहीं, उन भोजन करने वालों के घर में भी जो भोजन करेगा, हे राजन सुनो, वह भी तुम्हारे अधीन हो जाएगा। हे राजन, जाकर यही उपाय करो और वर्ष भर भोजन कराने का संकल्प कर लेना। नित्य नूतन ध्वज सहज सत बारहो सहत परिवार। मैं तुम्हारे संकल्प लगी दे नहीं करब जो नार। लखन श्री रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। गोसाई तुलसीदास की जय। बोल भाई सब संतन की जय।